أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم ربیع الاول 2023 اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے موقع پر بارادری روشن خان محلہ اور تخیار نگر جو پربھنی میں ہے اور ایک قدیم درگاہ ہے اور یہاں کا ایک اتنا ہی قدیم اتہاس ہے اور یہاں پر جو نیک کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے موقع پر جشن عید میلاد کے موقع پر رکھا جاتا ہے جو اجتماعی شادیہ کمیٹی کے زیر نگرانی ہوتا ہے اور ایک پوری کمیٹی ہے اور ایک نیک کام یہاں پر ہو رہا ہے کہ اجتماعی شادیاں کروائی جاتی ہے اور ابھی تک سینکڑوں شادیاں یہاں پر ہو چکی ہیں 2023 میں جو شادیاں ابھی رکھی جانی ہیں اس کی پہلی میٹنگ ہے اور اس میٹنگ میں جو ذمہ داریاں تقسیم کی گئی ہے اس میں ہمارے پربھنی شہر پربھنی ضلع کی مشہور و معروف سیاسی اور سماجی شخصیت جو کہ پچھلے 20 سالوں سے پربھنی ڈسٹرکٹ اسکریپ ایسوسی ایشن کے پریسیڈنٹ ہیں اور اس اجتماعی شادیہ کمیٹی 2023 میں ان کو بطور سیکرٹری اور پورے اجتماعی شادیوں کے مینیجنگ ڈائریکٹر کے حیثیت سے وہ ذمہ داریاں سنبھالیں گے. محمد رفیق سیٹھ عرف گبو سیٹھ ان سے بات کرتے ہیں. گبو سیٹھ, جو آج آپ کو جو ذمہ داری دی گئی ہے, جو یہ پورا ابھی جو شادیاں ہونے جا رہی ہے اجتماعی شادیاں 12 ربیع الاول کو, اس میں آپ کو مینیجنگ ڈائریکٹر سیکرٹری کے طور پر آپ کو منتخب کیا گیا ہے, کیا کہنا چاہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج ہم ایک جگہ جمع ہوئے اور یہ کمیٹی نے مجھے اس سال سیکرٹری اور مینیجنگ ڈائریکٹر کی جو ذمہ داری دی ہے, میں اسے بخوبی اچھے طریقے سے انجام دینے کی کوشش کروں گا. اور انشاءاللہ یہ سال ہم نے 21 شادیاں طے کیے ہیں کہ شادیاں کرنے کا, تو وہ حساب سے اگر دادی بھی شادیاں آتے ہیں, اگر یہ ہمارا 36واں سال ختم ہو چکا ہے اور آنے یہ سال 37واں ہے, انشاءاللہ اگر 37 بھی اگر ہمارے پاس فارم آئے تو ہم انشاءاللہ 37 بھی شادیاں کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں تو آپ سے اپنے طریقے سے اچھی ذمہ داری نبھاؤں گا اور ہماری جو ہماری پربھنی اسکریپ ایسوسیشن کی طرف سے بھی ہم نے 5 شادیاں کی ذمہ داری ہم نے خود لیے ہیں اور میں پربھنی کے تقریباً سارے عوام سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا اور گزارش کروں گا کہ آپ بھی جس وہ اہل خیر ہے جن کے استطاعت ہے وہ سامنے آئے اور ہمارے طاہر صاحب خان صاحب کے ساتھ رجوع ہو کے آپ ان کے پاس تعاون کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ میں اپنی ذمہ داری بخوبی نبھاؤں گا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ 37ویں سال جو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظیم شان موقع پر اجتماعی شادیاں پربھنی کے بارادری مسجد روشن خان محلہ تخیار نگر پربھنی میں رکھی جاتی ہیں الحمدللہ, جو 21 شادیوں کا طے کیا گیا ہے. صدر صاحب سے بات کرتے ہیں, الحاج شیخ شیرو صاحب, جو کہ 11 روپے سے خود ایز اے ممبر اجتماعی شادیہ کمیٹی میں وہ خود اپنا حصہ رکھتے تھے, آج 37ویں سال میں وہ صدر کی حیثیت سے ہے. ان کی صدارت میں 2023 میں اجتماعی شادیاں
होने जा रही है, उनसे बात करते हैं। भाई साहब, जैसा कि आप जब 11 रुपये देते थे इस इज्तिमाई शादियों में, क्या आपको लगा था कि एक दिन ऐसा आएगा कि आप खुद सदर होंगे और आपकी सदारत में 21 शादियाँ रखी जाएंगी? क्या कहना चाहेंगे? और जो अभी तय हुआ है 21 शादियों का, तो उसके लिए कैसे इंतजाम रहेंगे, क्या जिम्मेदारियाँ हैं, जहेज का जो सामान होता है वो क्या दिया जाता है, दूल्हा दुल्हन को क्या दिया जाता है इज्तिमाई शादियाँ कमेटी की तरफ से, और कौन कौन जिम्मेदारों ने कितनी शादियों की जिम्मेदारी अब तक ले चुके हैं, क्या कहना? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं पहले जो है तो 11 रुपये ताहिर भाई को देता था। हमारे ताहिर भाई बेचारे आते थे, जब भी शादियों का चालू हो जाता था 12 रबीउल अव्वल का, ताहिर भाई आए तो उनको मैं 11 रुपये देता था। और मैं तो इंशाल्लाह ये कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे को अध्यक्ष बने। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मेरे को जो है तो ये शादियों के कमेटी के सदर बनाए हैं। अल्लाह का शुक्र है। हमारे ताहिर भाई, हम सब मीटिंग हुई इससे गए साल में मीटिंग में ऐसा तय हुआ कि शेरू भाई तुम सदर बन जाओ। बोल मेरी सदर बनने की ऐसी कुछ ख्वाहिश भी नहीं थी, मैं ताहिर भाई के लिए डिमांड किया था सदर बनने के लिए। सबसे ज़्यादा मेहनत इसमें जो है तो हमारे ताहिर भाई की है। अब ये साल में हम इंशाल्लाह 21 शादियाँ करने का तय करें, जिसमें से हमारे मोहम्मद रफीक उर्फ गब्बू सेठ ने 5 शादियों की जिम्मेदारी ली है। 2 शादियाँ मैं अपने तरफ से खर्चा दे रहा हूँ, और भी हमारे यहाँ पर सब कमेटी के मेंबर, तहकीकात कमेटी सब यहाँ पर मौजूद है। अब सभी अपने अपनी जिम्मेदारी लेंगे, और अल्लाह ने अगर चाहा 37वां साल है, 37 शादियाँ आए तो हम 37 शादियाँ करने के बारे में भी इंशाल्लाह सोचेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हम जो है तो 12 रबीउल अव्वल के मौके पे पिछले 36 साल से शादियां करते आ रहे हैं, और अभी 37वां साल है। आज हमारी पहली मीटिंग है, पूरे मेंबर हम सब एक साथ जो है तो काम करने वाले सब जमा हुए, और हमारे पास अभी ऐसा तय हुआ इंशाल्लाह कि ये साल अपन 21 शादियां करेंगे। 21 शादियां करने की हमारी अभी इस वक्त जो है तो ऐसी प्लानिंग हुई। इंशाल्लाह अगर कोई ज़्यादा कम भी आ गए तो हम उस टाइम पे सोचेंगे उसके बारे में, लेकिन 21 शादियां तय करने का तो तय हमने इंशाल्लाह कर लिए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ रोशन खान महिला तखियार नगर, यहाँ पर जो कार्यालय है, जो ऑफिस है इज्तिमाई शादियाँ कमेटी, गुज़िश्ता 36 सालों से, और ये 37वें साल की पहली मीटिंग रखी गई है, और इसका मकसद यही है कि लोगों तक बात पहुँचे कि जो 12 रबीउल अव्वल को इंशाल्लाह जो 21 शादियाँ तय की गई है सदर साहब और तमाम जिम्मेदारों ने मिलकर कि 21 शादियाँ की जाएगी, ज़्यादा अगर आती है तो वो भी उस पर भी गौर किया जाएगा, वो भी की जाएंगी। हमारे साथ नायब सदर ताहिर अली खान साहब हैं, उनसे बात करते हैं, फाउंडर मेंबर हैं, और ये बड़ी ही जिम्मेदारी से इन तमाम इज्तिमाई शादियों को करते आ रहे हैं, उनसे बात करते हैं। खान साहब, पहले तो जो 37वें साल में आप कदम रख चुके हैं, कैसे अपील करेंगे तमाम ख़वामा मिलत के बच्चे और बच्चियों के वालदैन से कि वो अपनी बच्चे बच्चियों की शादियों को इज्तिमाई शादियों में करवाएं, और सरकार की आमद उस दिन है 12 रबीउल अव्वल के दिन, उस दिन करवाएं, क्या अपील करना चाहें? हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इज्तिमाई शादियों का 37वां साल है, और आप लोगों से अपील है कि जो गरीब गुरबा है वह आकर नाम लिखाए और अपने अपने हमारे तहकीकात कमेटी को दे दे आप। अल्हम्दुलिल्लाह, सामान जो दूल्हा दुल्हन को देते, दोनों को कपड़े देते, उनकी हर चीज़ देते, जूते से लेके पैताब है, जूता, ये वो सब देते, दूल्हे को भी दुल्हन को भी चप्पल वगैरह सब देते, और जहेज का जो घर गुती सामान है वो पूरा देते। और माशाल्लाह, माजू लाला के बच्ची की शादियों से एक आइटम उसमें बड़ा आइटम बढ़ गया, वो है मिक्सर। मिक्सर भी दे रहे हैं, हर साल मिक्सर भी दे रहे, पलंग दे रहे, अलमारी दे रहे, टाकियाँ दे रहे, जो घर में जहेज नहीं देते वैसा जहेज दे रहे हैं यहाँ पर। और जहेज भी तुम लोगों के ताउन से ही मिल रहा है ये लोगों को। ये प्रोग्राम जब शुरू करे थे तो बहुत मामूली मुख्तसर जहर दे देते, आज अच्छा घर वाला भी इतना जहर नहीं दे रहा जितना जहर यहाँ पर दे रहे। और ये सब आप लोगों की ताउन से हुआ, और लोगों ने जमा करे, कोई अलमारियाँ दे देता, कोई पलंगा दे देता, ऐसा है हमारा। और गद्दा बिस्तर विस्तर जो जरूरत के पूरे सामान देते लोगों ने, और जुड़ना चाहिए आपके साथ, और आप सब लोग जुड़ो हमारे साथ, देखो हमारा प्रोग्राम आके, इंशाल्लाह अच्छा होगा इसमें। अब इसमें हमारे साथ गब्बू सेठ जुड़ गए, शरीफ भैया हो गए,
और जाहिद भी हो गए, देशमुख साहब हो गए, ये लोग जुड़ने की वजह से और चार चांद लग गए, और शेरू भाई आने के वजह से जहेज का सामान बढ़ा हमारे पास। पहले हम हमारी हाँ जो सदर आप बने हैं, दो साल से सदर है वो, और उनके वजह से ये सामान बढ़ा माशाल्लाह। अल्लाह ताला उनके उम्र में उनके कमे में बरकत दे, यहाँ जितने भी लोग हैं उन सब के कमे में बरकत दे। और मेरा तो मौजूदा बोले लोगों ने ये सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका है। मुझे फालिज मारा था, मेरे हाथ पांव बिल्कुल नहीं उठ रहे थे, ये अल्लाह का करम है। वो गरीब बच्चों की दुआ है मेरे को जो मैं उठ गया, थोड़ा टेंट है, अल्लाह का करम है, मालिक का करोड़ एहसान है उसके रब का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके में। मोहम्मद गब्बू सेठ और मोहम्मद रफीक गब्बू सेठ ने पांच शादियों की जिम्मेदारी लिए, ये टोटल आठ हो गए। और उसके बाद साजिद अंसारी साहब ने तीन शादियों की जिम्मेदारी लिए, ये ग्यारह हो गए माशाल्लाह, अल्लाह का करम है। और जाहिद भाई हमारे जो सरकारी इसीवल हॉस्पिटल में है, उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करने की बोर्डे ताउन करेंगे, सब लोगों से जमा करेंगे इंशाल्लाह, और उनके रिश्तेदारों से वो सब जमा करके देंगे बोल रहे हो, माशाल्लाह अल्लाह का करम है हमारे। और पूरे कमेटी के लोगों ने, शरीफ भाई गुत्तेदार ने एक शादी की जिम्मेदारी लिए, खलील देशमुख साहब ने एक शादी की जिम्मेदारी लिए, और देशमुख साहब भी और उनके लोगों को बोल कर वहाँ से और शादी आएंगे इंशाल्लाह। अभी टाइम है, अभी डेढ़ महीना बाकी है, अभी तो हर हमारे जो पुराने कमेटी के सदर साहब थे अब्दुल हफीज साहब, उनकी तबीयत नासाज होने की वजह से वो आज नहीं आ सके, उनके जगह पर शेरू भाई को हमने सदर बनाए, उनकी इजाज़त लेके बनाए। और उन्होंने और सब लोग जो पुराने कमेटी के सब लोग हमारे साथ में हैं इंशाल्लाह, सब लोग हमारा साथ देंगे। और वो दुआओं की दरख्वास्त है आपसे कि ये प्रोग्राम सक्सेस होना, आप सब मिलके दुआ करो, हमारी 37 साल की मेहनत अल्लाह ताला ने कामयाब बना दी। और 1300 शादियां हमने 1300 शादियां करे, और 1300 बोले तो डबल, बोले तो दूल्हा दुल्हन के डबल हो जाएंगे वो, 2600 के करीब देंगे। ये सब हमारे सरकार की आमद के खुशी में है। और जो हमारे सरपंच थे उनका इंतकाल हुआ, सैयद अहमद हाशमी साहब का और अब्दुल्ला हाशमी साहब का, नबियार खान साहब का, तखियार खान साहब का, मजर भी मनियार का, ये लोग जो काम शुरू करे थे इनका अल्लाह ताला इनकी जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमा, और ये काम के बदले में उनकी मगफरत फरमाए। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो कि हर साल बारादरी यहाँ रोशन खान महल्ला तखियार नगर परभनी में इज्तिमाई शादियाँ करवाई जाती हैं, और ये वो तमाम ज़िम्मेदारान हैं जो अपनी ज़िम्मेदारी पर रिश्ते जो आते हैं जिनकी इज्तिमाई शादियों में शादी करवाई जाती है उसकी पहली मीटिंग का आज यहाँ पर 16 अगस्त को रखी गई थी, पहली मीटिंग रखी गई थी। और इसी सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ हाजी अशरफ सेठ साया हैं जो कि कन्वीनर है इस इज्तिमाई शादियाँ कमेटी के, उनसे बात करते हैं। सब क्या कहेंगे जो ये 37वें साल में ख़दम रख चुकी है आपकी कमेटी, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक सैकड़ों शादियाँ करवा चुके हैं। अभी इस साल 2023 में कैसे कितने का टारगेट रखा गया है, क्या कहना चाहेंगे और कैसे अपील करना चाहेंगे? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ کے فضل و کرم سے پھر وہ نورانی دن بہت کم دنوں میں آ رہا ہے ہمارے آپ کے سب کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کا دن آ رہا ہے और उस نسبت سے ہمارے پاس 36 سال سے شادیوں کا اہتمام غریب بچوں کا جو ہے سو اہتمام کیا جاتا ہے اور ابھی اس سال 37واں سال لگے گا انشاءاللہ اس سال بھی ہمارے پاس تو طے ہوا ہے 21 شادیوں کا لیکن اللہ نے چاہا اگر کچھ اور ضرورت مند آ جاتے ہیں تو انشاءاللہ وہ تعداد بڑھ بھی سکتی ہے اس لیے सभी लोगों से जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो गरीब लोग हैं उन्होंने पहले अपने रिश्तों को जो है सो आपस में जोड़ने की कोशिश करना और
हो सके वहाँ तक जो है सो हमारी कमेटी से रब्ता करना, और उसके बाद हमारी तहकीकती कमेटी जो है सो चेक करेंगी और इंशाल्लाह जो बेहतर होगा वो इंशाल्लाह किया जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा हम चाहते हैं कि आप लोग इसमें रुजू हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से ये शादियों का अहतमाम किया जाता है, और इस अच्छे दिन को आप लोगों की शादियों का एक बाबरकत जो है आपकी कामयाब शादी के लिए आप इसमें ज्वाइन होइए। और दूसरी बात छोटी सी मैं एक अर्ज़ करना चाह रहा था कि हमारे ताहिर खान साहब ये बहुत बीमार थे एक साल दो साल पहले, और इतने बीमार थे कि जैसा हम लोगों ने सब ने सोच लिए थे कि भाई अब ये तो गए, मगर यही गरीब बच्चों की मुस्तहिक बच्चों की दुआओं का असर कि वो बिल्कुल खड़े हो गए, आज आप महसूस भी नहीं कर सकते कि वो बीमार है, तो ये बहुत बड़ा अल्लाह का करिश्मा है। उसी तरह मैं भी अपने आप को ये सोच रहा हूँ कि मेरा अभी 4 ऑपरेशन हो गए और अभी 22 दिन पहले मेरा ऑपरेशन हुआ है, और आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे मंजर-ए-आम पर आपके सामने लेकर आया है। आपकी सबकी दुआओं का मैं तलबगार हूँ, दुआओं की गुजारिश है, अल्लाह हाफिज़। हमारे साथ इसी पर बात करने के लिए हाजी शरीफ शेख साहब है जो इज्तिमाई शादिया कमेटी के जिम्मेदारान में से एक है, मेंबर है, उनसे बात करते हैं। शरीफ साहब, जैसे कि ये 37वां साल है और एक टारगेट फिक्स किया गया है कि इज्तिमाई शादियों में 21 शादियां इस साल अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह की जाएंगी, क्या अपील करना चाहेंगे परभनी और तमाम कौम मिल्लत के लोगों से कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने आगे आना चाहिए, क्या? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। मैं तकरीबन 7 साल से इस शादियों की नसब में जुड़ा हूं और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी खुशी होती है हर साल ये शादियों का मंजर देखिए, और मैं नए लोगों से गुजारिश करूंगा कि इसमें जुड़ें आप, और दिल से इसमें जो आप मेहनत करेंगे यकीनन इतनी काबिल तारीफ़ ये शादियों का मौका है। और अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी नहीं क्या 37 साल हो चुके हैं और इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पैमाने पर अच्छी शादियाँ होंगे, और इंशाल्लाह सब मिलके इसमें जुड़ने की कोशिश कीजिए। हमारे साथ इज्तिमाई शादियाँ कमेटी के मेंबर जावेद खान साहब है और सिविल हॉस्पिटल के लोग जो इज्तिमाई शादियाँ कमेटी में जो अपना ताउन करते हैं उसकी नुमाइंदगी वो भी इसकी नुमाइंदगी करते हैं, उनसे बात करते हैं। खान साहब, जैसा कि 37वां साल आ रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो रिकॉर्ड रहा है शादियाँ जितनी भी आती हैं वो करवाई जाती हैं, 21 का अभी सदर साहब ने बताया कि 21 शादियाँ इज्तिमाई तौर पर की जाएगी, आप क्या कहना चाहेंगे और तमाम कौम मिल्लत के लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के मुबारक मौके पर इस इज्तिमाई शादियाँ में अपने बच्चों की शादियाँ करवानी चाहिए, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। सन 1986 में मरहूम अहमद हाशमी साहब, तखियार खान साहब, नबियार खान साहब, मज़र भाई, इन लोगों ने जो एक छोटा सा पौधा बीज बोया था आज उसका इतना बड़ा झाड़ हुआ है, उसने कई फैमिलीज़ को, कई ख़ानदानों को अपने फल दिए हैं। तकरीबन 1300 से 1300 ख़ानदानों शादियां हुई है तकरीबन, इसका मतलब कि 2500 के ऊपर लोगों को इसका फ़ायदा मिला है। मैं इन जिन लोगों ने आज, वो हमारे बीच में नहीं है, मैं जिन चारों के नाम लिया वो आज हमारे बीच में नहीं है, और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला से आला मुकाम अता करे और उनके दर्जात को बुलंद करे। उनकी काम को लेकर आज कमेटी के नए मेंबर्स जो है वो काम लेकर चल रहे हैं, और इसमें इंशाल्लाह जो अभी बाकी मेंबर्स ने जो बताए उतनी शादियां तो करेंगे ही। और इसमें सबसे बड़ी बात ये हुई कि जो मुस्तहिक लड़कियाँ थे, शायद हो सकता कि कमेटी अगर आगे नहीं आती तो हो सकता माशी हालात के उनके ख़राब होने के शायद उनकी कुछ की शादी भी नहीं होती, लेकिन अल्लाह के फजल से कमेटी आगे आई, इन्होंने इस काम को लिया और इन बच्चियों के सादगी से शादियां हुई। और इसमें और हमको एक मैसेज देना है कि भाई शादियां सादगी से करो, दहेज जैसी लानत को भी दूर रखो, इससे बचो। और ये भी एक मैसेज हमारा इसके ज़रिए जा रहा है, जिस सादगी से शादी की जाती
इसमें अभी एक चीज़ मैं सबसे बड़ी जोड़ना चाहूँगा, क़ानूनी पहलू जो है, जो भी मुस्तहिक है, ख़ासतौर पर मैं मुस्तहिक ही बात करूँगा, जो लड़की की तरफ से मुस्तहिक हमको हम देखते हैं, लड़का की माशी हालत कैसी है उनका ये नहीं देखा जाता। मुस्तहिक सिर्फ ज़रूरतमंद लड़की की फैमिली अगर है तो ये ज़्यादा देखा जाता, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कानूनी पहलू अगर सोचे तो लड़के की उम्र 21 साल से कम नहीं होना चाहिए, 21 साल से ज़्यादा ही हो, और लड़की की उम्र 18 साल से कम नहीं होना चाहिए। अगर इससे कम आते हैं तो हम लोग उसको इजाज़त नहीं देंगे। कानून यहाँ पे के कवानीन का भी हमको फॉलो करना ज़रूरी है, लिहाजा और डॉक्यूमेंट्स ऐसे हो कि आपके बच्चा बच्ची जो भी है दोनों भी उनकी उम्र कानूनी तौर पे शादी करने के लायक हो। लिहाजा आप जो भी लोग मुस्तहिक है शादी इज्तिमाई तौर पे और सादगी से और हमारे ख़र्चे से करना चाह रहे, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि राबता कमेटी से राबता करें। दूसरी बात, कुरैशी साहब ने बताया कि इसमें दवाखाने के लोगों की, हेल्थ डिपार्टमेंट के लोगों में नुमाइंदगी करता हूँ, आज वो लोग भी पिछले 5-6 साल से, जैसा मैं पिछले 15 साल से इस कमेटी के साथ जुड़ा हूँ, और ये लोग भी पूरी तरह पे पिछले 5 साल से ज़्यादा से इसमें ताउन कर रहे, आज भी वो लोग कमेटी के साथ थे, गरीब बच्चों के साथ, जिसमें डॉक्टर से, सिस्टर से और बाकी ऑफिस स्टाफ है, इवन काम करने वाले क्लास 4 कर्मचारी भी इसमें ताउन करते और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते। लिहाजा उसके अलावा, अभी इसके अलावा मेरे साथ जो काम करने वाले लोग हैं, जैसा कोई पहचान की है और इनको मालूम हुआ इस काम में जुड़े, तो वो भी बग़ैर बोले के ताउन करते, क्योंकि काम वो लोग देख रहे हैं कि काम किस तरह से चल रहा, काम किस लेवल पे चल रहा और कितना बेलोस, किसी को किसी जो भी काम करने वाले हैं बेचारे, जो शुरुआत जिन्होंने की वो भी और आज भी जो काम कर रहे, इनको अपने किसी मफाद के लिए काम नहीं कर रहे, सिर्फ़ और सिर्फ कौम की खिदमत के लिए काम कर रहे। लिहाजा जो लोग बढ़ चढ़ कर आगे आना चाहते वो कमेटी के साथ जुड़े और अपना ताउन किसी ना किसी तरीके से दे। ज़रूरी नहीं है कि भाई चलो हर आदमी से पैसे की उम्मीद की जा रही, अगर वो आके काम भी करना चाहते तो कर सकते हैं। लिहाजा जो भी लोग ये है ज़रूरतमंद है वो राबता कायम करें और जो जुड़ना चाहते जुड़े। हमारे साथ राबता कमेटी के ज़िम्मेदार हैं जफ़र अहमद ख़ान साहब, और ये जो आप मेरे पीछे लोग देख रहे हैं, जो 37वें साल में इज्तिमाई शादियां की जाने वाली है उसकी राबता कमेटी के ज़िम्मेदार हैं, और इन लोगों से मिलना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी इंक्वायरी होती है लड़का साइड से हो या लड़की की साइड से हो, उनकी इंक्वायरी ये राबता कमेटी करती है, और फिर ये अपनी रिपोर्ट सदर साहब, नायब सदर और पूरी कमेटी के सामने रखते हैं, और उसमें तय होता है कि ये जो मुस्तहिक लोग हैं इनको इज्तिमाई शादियों में उनकी शादी करवानी है, वो तय होता है। तो उनसे बात करते हैं ज़फ़र भाई से। ज़फ़र भाई, जैसा कि अभी ये 37वां साल चल रहा है और आपकी जो अहम ज़िम्मेदारी है राबता कमेटी की, कैसे आप देखते हैं इस पूरे 37वें साल में जिस तरह से शादियां होंगी, क्या अपील करना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सभी हजरात जानते हैं कि 12 रबी अव्वल को 12 दरी ग्राउंड में इज्तिमाई शादियां की जाती हैं। मैं राबता कमेटी और तहकीकात कमेटी की हैसियत से आप सभी लोगों से यह अपील करता हूं कि हम जो है तो पूरी तहकीकात करके शादी का सिलेक्शन करते हैं, लड़की की उम्र 18 के ऊपर, लड़के की उम्र 21 के ऊपर, उसके अलावा भी हम जो है तो ये चीज़ देखते हैं कि लड़की मुस्तहिक है या नहीं है, और दूसरी चीज़ लड़का पीता है, खाता है, कैसा है, हर चीज़ की बारीकी से इंक्वायरी करे सिवा हम शादी का सिलेक्शन नहीं करते हैं। और आप भी लोग जो है तो उसमें एहतियात बरतें कि अच्छे से अच्छे रिश्ते लेकर आएँ, जो मुस्तहिक है, जो गरीब है, वही रिश्ते लेकर आएँ, नहीं तो हम तहकीकात में वो रिश्ता कट हो जाता है ऑटोमेटिक। मेरी कमेटी जो है तो आमिर ख़ान, मोईज़ अंसारी, जनाब अलीम साहब हमारे, हाँ आमिर ख़ान, ये सब मिलके हम जो है तो तहकीकात करते हैं। बाहर गांव के रहे तो बाहर गांव भी जाते हैं, मैं और आमिर ख़ान गाड़ी पे जाते हैं, कभी ट्रेन से जाते हैं, लेकिन मुकम्मल तहकीकात करे सिवा हम शादी नहीं लेते हैं। उसके पेपर जो है तो आधार कार्ड होना कंपलसरी है, आधार कार्ड नहीं रहा तो स्कूल की TC होना कंपलसरी है। हमारे साथ हामिद ख़ान नबियार ख़ान साहब हैं, जो कि इज्तिमाई शादियां कमेटी 2023 37वें साल के जो इज्तिमाई शादियां
होने जा रही है उसके तहकीकाती कमेटी के वो सदस्य हैं, मेंबर हैं, उनसे बात करते हैं। हामिद भाई, क्या तहकीकात कैसे की जाती है और जो 37वें साल में जिनकी शादियां यहां पर इज्तिमाई तौर पर की जाएंगी, क्या अपील करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह हर साल की तरह इस साल भी शादियाँ होंगी और हम पूरे रिश्ते देख के लेंगे। इसमें लड़के की उम्र, लड़की की उम्र है और भी दूसरे दस्तावेज लगते हैं, जैसे कि किसी का खुला हुआ है वो भी है तो उसके खुला का कागज़, किसी का तलाक हुआ है उसके तलाक का कागज़, किसी का शौहर का इंतकाल हुआ उसके शौहर का डेथ सर्टिफिकेट लगता, ये सब हमारे को लगता। और ये लेने के बाद ही हम उसको सेलेक्ट करके कमेटी के थ्रू हम आगे रखते हैं, कमेटी के सामने रखते हैं। बात पहले तो हम अनभाई लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, बगैर शादी शुदा जो जिनकी शादियां नहीं हुए कुंवारे देखते हैं ज़्यादा। मगर बाद में अगर से कुंवारे होने के बाद भी अगर से हमारे पास स्टॉक रह रहा तो हम फिर बाद में उसके बाद ये भी लेते हैं जो रिश्ते रह गए हैं, किसी बेवा के हैं उनको रिश्ता शादी करना चाहती हो तो फिर उसको भी हम यहाँ पे तो शादी में उनका नाम ले लेते हैं। और इंशाल्लाह अब 12 रबीउल अव्वल में ये चांद देख के वो हिसाब से 28 तारीख को रखे जाएंगे शादियाँ इंशाल्लाह, 28 सितंबर। हाँ अभी तक है तो हमारे पास 5 शादियाँ 6 शादियाँ आ चुके हैं, और भी जल्दी से जल्दी आप कोशिश करें तो शादियाँ बढ़ सकती हैं और भी हमा को आसानी होती इसमें। अगर से तुम जल्दी आए तो हमा को इंक्वायरी में आसानी होती, बाद में कैसा होता बहुत लेट आते लोग तो फिर हमा को बहुत दिक्कतें का सामना करना पड़ता। इससे अच्छा है कि जल्दी से जल्दी हमसे रब्ता करें और रब्ता करें कमेटी से, और कमेटी के नंबर आपको डिस्प्ले पे दिखाई देंगे, रब्ता कमेटी के नंबर। بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أمانت بالله صدق الله العلي العظيم। तुम ज़मीन वालों की मदद करो, तुम ज़मीन वालों की मदद करो, आसमान वाला तुम्हारी मदद करेगा। और कुछ ऐसा ही नेक काम पिछले 36 सालों से इज्तिमाई शादियां कमेटी जो कि परभनी के रोशन खान महिला तखियार नगर बारादरी जो कि अरकानी शाह रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार है, दरगाह है, उसके बाजू का जो परिसर है जो कि रोशन खान जागीरदार साहब उनका भी अंदर मकबरा है, और ये एक तारीखी जगह है। यहाँ पर एक अजीम शान जो 12 रबी अव्वल के दिन जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सरकार की आमद के दिन ये जो शादियाँ करवाने का मकसद है कि एक नेक काम की शुरुआत, और जिस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि शादियों को इतना आसान कर दो कि जीना महंगा हो जाए, और सुन्नत तरीके पर शादियां होनी चाहिए, कम से कम खर्च में शादियां होना चाहिए, और बेटी के माँ बाप को बेटी बोझ नहीं लगनी चाहिए, इतनी आसान शादियों को बनाने का हुक्म दिया गया है। और कुछ इसी तरह से इसी तर्ज पर काम होता हुआ पिछले 36 सालों से हो रहा है, और 37वें साल की शुरुआत में पहली मीटिंग रखी गई थी जिसमें
अहले खैर हजरात से अपील की जा रही है कि वो भी इस नेक काम में हिस्सा बने, वो भी आगे आए और जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शादियों की वो जिम्मेदारी ले। अगर शादियों की जिम्मेदारी नहीं ले सकते तो यहाँ के जो खर्च होते हैं उसकी जिम्मेदारी ले और एक नेक काम के वो भी यहाँ पर हकदार बन जाए, नेक काम में शामिल हो जाए। ऐसी अपील यहाँ पर जो 37वें साल के सदर है अलहाज शेख शेरू साहब, नायब सदर ताहिर खान साहब और तमाम कमेटी के जो मेम्बरान हैं उन्होंने की है। वीडियो जर्नलिस्ट अब्दुल के साथ परभानी अपडेट न्यूज़ के लिए मैं कलीम खुरे।